देखो आज किसी आम नुआ जिनिस शिखा आउ गोटे वीडियो मु आणिकी आसी तो आज आम यहीटा मो हाथ में कौन आपण कमेंट करी कहतु जे यहीटा मो हाथ में कौन अच्छी और आम कौन तैयारी करने को जाऊँगी। तो देखंतु आम किसी ऑक्स केबल वीडियो कही आपन को कौन बनइबा। तो मु आशा कर वीडियो लास्ट पर्यंत देखिए और किसी मध्य शिखिबे। तो मल्टीमीटर को आपन निहाती दरकार कंटिन्यूटी मोड रखंतु। तो नापिबा यही ऑक्स कटटा काम करूची कि नहीं देखंतु कंटिन्यूटी आसीची माने काम करूची। प्रथमटा टी होता है सेकेंडटा भी कंटिन्यूटी आसी रिंग होता है एवं लास्टटा ग्राउंड होता है। आउ जोटी एक गोटे सब्सक्राइब तो करेंगे निहाती आपन को वीडियो पसंद आसुथबो ए ओडिया भाई को आपन सपोर्ट करेंगे। देखंतु यही तार आम आड़े 30 टंकार मिले आम ओडिशा रे। तो मते कमेंट करी कहिबे सांग माने कि आपन को एरिया रे केते टंकार मिले। 5टी कलर थाए देखंतु मु नुआ किनी आनी जी गोटे पैकेट और याकू आम ऑक्स कर आमको 3टी तार दरकार पड़िबो। ताहेले आम यही तार मध्य कौन सी 3 रंगर तारटा को आम बाछिबा। एटा इलेक्ट्रिक जो रिपेयरिंग करा जाए सांग माने सेठारे मिली थाए। सांग माने ये तारटा 1 मीटर लंबा थाए। तो आपण को हिसाब रे जेते दरकार आपण को से हिसाब रे आपण कट करिवे। तो देखंतु आपण 2 तार भी यूज करि पारिबे और 3 तार भी यूज करि पारिबे। जदि 2 तार यूज करूछंती ताहेले गोटे राइट चैनल एवं ग्राउंड हेबो और 3 जदि तार यूज करिवे ताहेले लेफ्ट हेबो राइट हेबो एवं ग्राउंड हेबो। जोटारे एमिति 3 पॉइंट थाए सांग माने ताकू टीआरएस जैक बोली कहा जाए। आपण जीवे दुकान को किनिबा पई आपण कहबे दुकानी को मते गोटे टीआरएस जैक दियो ताल दुकानी ए 3 पॉइंट थिबो गोटे आपन को कोड देबो। यदि टीएस जैक मागिबे खाली 2 पॉइंट थाए खाली टिप थिबो एवं ग्राउंड थिबो रिंग से धारे न थाए जाको हमें मोनो कहू आ याको हमें स्टीरियो कहबा। तो आपन यदि मते कमेंट करी कहबे गोटे स्टीरियो कोड को केमिति मोनो रे कन्वर्ट करा जाए मु आपन को बतैबी। तो देखंतु आउ आपण मु गोटे तैयारी करिछि सोल्डरिंग आयरन टैन आपण वीडियो देखिलेनी कि कहि परिबेनी आपण से वीडियो को जे मध्ये देखंतु वीडियो रे निहाती किछि शिखिबे। देखंतु प्रथमे ग्राउंड टा को जोड़ी देबी। तो ग्राउंड टा को जुड़ीबा ना कोना को जुड़ीबा प्रथमे हम टिप टा को जुड़ीबा। देखंतु जोड़ी देली प्रथमे टिप टा को रेड कलर रे जहाँ आम कहूँ ताको राइट साइड लेफ्ट बा टिप रे मु जोड़ीली। मु जदि मोनो पर याकू तैयारी करी ताहेले मु खाली याकू ही जोड़ीबी आउ रिंग टा को गैप रखिबी। तो देखंतु प्रथमे देखिबा याकू जोड़ी सारला परे तार गुटे सब्सक्राइब तो करिवे सांग माने भूलिबेनी। देखंतु आउ अन्य एक तार मु ग्राउंड रे जोड़ीली ताले मु क्यों कोड बनेबी आपण कमेंट करी मते कहिबे जाको मु मोनो बनेबी ना स्टीरियो बनेबी। मो हिसाब रे मु याकू कोन बनाइबी आपण कोनतु कमेंट करिलानी ना कमेंट करंतु। देखंतु सोल्डिंग तो हो गला परे आमे कंटिन्यूटी पुणी चेक करिबा। तो आपण जानि पारिले मु केउ कट्टा बनेछि मु मोनो कट्टा बनेछि रिंग को मु गैप रखिछि रिंग रे मु किछि कनेक्शन देइनि। तो तारर कनेक्शन ठीक है ताले देखिबा याको हम केमिति सील करिबा। आपण को एमिति गुटे सेलो टेप दरकार जा 5 टंका रे मिले बही दुकान रे आपण किनि आनी पारिबे। एमिति याको बहुत मोटा आकार रे राउंड राउंड करी लगेबे जहा द्वारा या सोल्डरिंग छाड़ियोनी। आपण सोल्डरिंग करी सारा परे
एमती करेंगे देखो गोटे एवं याकू गरम सोल्डरिंग आयरन रे निहाती पेस्ट करेंगे जहाद्वारा कि छाड़बनी मुझे को अन्य कौन वीडियो देखेबी ये केते वर्ष काम करे आप निजे व्यवहार करी आप 2 वर्ष तो निहाती किसी हम ना आप आराम से या व्यवहार करेंगे। तापर आम ये ब्लैक टेप टाक देवा टे टाइट घिची घिचिकी देवा जहाद्वारा भल भाव पेस्ट हो लटकीज या भी आम सोल्डरिंग द्वारा देखो एमती करवा जहाद्वारा पूरा गोटे प्रोफेशनल भाई दिशो आप निजे तैयारी करूँ किणवार कौन आवश्यकता नहीं जब आप किणवे तो 100 टंका पड़ी थाए सांग मैंने किणिले दुकान 100 टंका ही नियंती तो कहीं आप किणवे एमती गोटे पुराना जैक को शुणु इयरकड तो मिली थाए समस्त गाँव में मिले घरे घरे भी थाए तो आप निश्चय व्यवहार करें। तो मु आशा कली आप किसी वीडियो शिखिले आपण वीडियो लास्ट पर्यंत देखिबार बहुत आपको धन्यवाद करुच्ची। एमती मुड़ी देवा देखु एमती मुड़ी देवा लाइक सब्सक्राइब और कमेंट तो निहाती करेंगे मुझे कमेंट को अपेक्षा करी आप मत कौन फीडबैक दौरान आउ गोटे वीडियो रे देखाबे एमती करदेला देखो तार के भी खुल ना तो जो आम ब्लैक टेप लगाई आम सोल्डर टी पेस्ट करदेवा। तो आप वीडियो रे शिखिले केमिति निजे गोटे ऑक्स कॉर्ड आम बन पार निज एम्प्लीफायर। तो थैंक यू फॉर वाचिंग। आ गोटे वीडियो देखा है।